और आप हैं अंशु मालवीय। नमस्कार। के अंतिम कवि श्री अंशु मालवीय जी से, और देखें काव्य संगम में ये किस तरह से डूबने उतराने आए हैं। तो अंशु जी आइए, आपका स्वागत है। पहली कविता है। पौ फटने के पहले का झीना अंधेरा, स्टेशन से आती एक सड़क सपनीले राजसी प्रांगण की तरह। पौ फटने के पहले का झीना अंधेरा, स्टेशन से आती एक सड़क सपनीले राजसी प्रांगण की तरह। सड़क पर एक रिक्शा, रिक्शे पर नव विवाहित दंपति नव परागित पुष्पों की तरह। पीला कुर्ता लाल धोती जैसे पियरी में लिपटा सिंदूरा। वाह। पीला कुर्ता लाल धोती जैसे पियरी में लिपटा सिंदूरा। किनारे खड़े अमलतास और गुलमोहर के पेड़ कहते हैं, अरे बिल्कुल हमारे जैसे। किनारे खड़े अमलतास और गुलमोहर के पेड़ कहते हैं, अरे बिल्कुल हमारे जैसे। बातें कर रहे हैं दोनों जो सुनी नहीं जा सकती, पढ़ी जा सकती है उनके होठों पर आंखों में। बातें कर रहे हैं दोनों जो सुनी नहीं जा सकती, पढ़ी जा सकती है उनके होठों पर आंखों में। निखिल निनादित है जो कण कण पर लिखी। बहुत अच्छा। दोनों जरूरी हैं एक दूसरे के लिए, गीत में जैसे टेक की पंक्ति और बंद। दोनों जरूरी हैं एक दूसरे के लिए, गीत में जैसे टेक की पंक्ति और बंद। स्त्री खिलखिलाती है, पुरुष की आयु बढ़ जाती है। स्त्री खिलखिलाती है, पुरुष की आयु बढ़ जाती है। विदा होते तारे भी हंस देते हैं। पुरुष हंसता है, स्त्री का एक गहना बढ़ जाता है। पुरुष हंसता है, स्त्री का एक गहना बढ़ जाता है। सुबह सुबह प्रदूषण रहित हवा स्त्री समेट रही है आंचल में। मुट्ठियों में सहेज रहा है पुरुष एक दूसरे के लिए। दोनों रंगों से भरी तूलिका हैं, रंगते हैं वातावरण अपने रंग में। चारों ओर उड़ रही है ऐपन और सिंदूर की गंध। दोनों रंगों से भरी तूलिका हैं, रंगते हैं वातावरण अपने रंग में। चारों ओर उड़ रही है ऐपन और सिंदूर की गंध। नव विवाहिता स्त्री की मांग की तरह, जिसमें सिंदूर फैला होता है करीने से नहीं लगता। नव विवाहिता स्त्री की मांग की तरह, जिसमें सिंदूर फैला होता है करीने से नहीं लगता। आकाश लाल हो रहा है, स्त्री की मांग से उग रहा है सूरज। बहुत अच्छा। दूसरी कविता है। कविताओं से भर गई है मेरी डायरी, सुख दुख संवेदना और संघर्ष से भरी ये डायरी उस ड्राइंग बुक की तरह है जिसमें बच्चा कौतूहल के कारण हर रंग प्रयोग करता है। कविताओं से भर गई है मेरी डायरी, सुख दुख संवेदना और संघर्ष से भरी ये डायरी उस ड्राइंग बुक की तरह है जिसमें बच्चा कौतूहल के कारण हर रंग प्रयोग करता है। किसी गर्भवती स्त्री की तरह महिमा मंडित लग रही है मेरी डायरी, जिसके गर्भ में पल रही हैं मेरे देश के सुंदर भविष्य की कामनाएं। किसी गर्भवती स्त्री की तरह महिमा मंडित लग रही है मेरी डायरी, जिसके गर्भ में पल रही हैं मेरे देश के सुंदर भविष्य की कामनाएं। मेरे देश भविष्य का यह सलोना सपना तुम्हें सौंपता हूं। जब डायरी खाली थी तो बेजान और हल्की लगती थी, भरी हुई डायरी भरी हुई बंदूक सी लग रही है। वाह, बहुत खूब। जब डायरी खाली थी तो बेजान और हल्की लगती थी, भरी हुई डायरी भरी हुई बंदूक सी लग रही है। जहां कहीं भी सताए जा रहे हैं लोग, यह भरी हुई बंदूक उन्हें सौंपता हूं। उषा की लाली से लिखी गई कविताओं से भरी मेरी डायरी सिंदूर की भरी हुई डिबिया है। उषा की लाली से लिखी गई कविताओं से भरी मेरी डायरी सिंदूर की भरी हुई डिबिया है। यह सिंदूर की डिबिया तुम्हें सौंपता हूं। बहुत खूब, बहुत। अगली कविता है। सोचो भाई सोचो, इस पेड़ के बारे में चिड़िया होकर सोचो। सोचो भाई सोचो, इस पेड़ के बारे में चिड़िया होकर सोचो। सोचो भाई सोचो, इस पेड़ के बारे में आदमी होकर सोचो। बड़ा नयापन दिए है। सोचो भाई सोचो,
इस पेड़ के बारे में आदमी होकर सोचो। माली के हाथों और पेड़ों का संबंध कुल्हाड़ी वाले हाथ नहीं समझ सकते। माली के हाथों और पेड़ों का संबंध कुल्हाड़ी वाले हाथ नहीं समझ सकते, और ना ही शौकिया पर्वतारोही समझ सकते हैं पर्वत से जुड़ने वालों का दर्द। बहुत अच्छे। और न ही शौकिया पर्वतारोही समझ सकते हैं पर्वत से जुड़ने वालों का दर्द। मुझ तक आने वाली शीत लहरियों और लू के थपेड़ों को जैसे झेला है मेरे पिता, माँ और भाइयों ने। मुझ तक आने वाली शीत लहरियों और लू के थपेड़ों को जैसे झेला है मेरे पिता, माँ और भाइयों ने। धरती पर आने वाली हर विपदा झेलते हैं पेड़ और पर्वत। धरती पर आने वाली हर विपदा झेलते हैं पेड़ और पर्वत। सोचो भाई सोचो, इस पर्वत के बारे में तेंजिंग होकर सोचो। सोचो भाई सोचो, इस पर्वत के बारे में तेंजिंग होकर सोचो। बहुत खूब। अगली कविता है, गालियां मत बको, ऊर्जा नष्ट होगी। कुर्सी के हत्थे पर जोर आजमाते व्यर्थ है तुम्हारे ये प्रयास। गालियां मत बको, ऊर्जा नष्ट होगी। कुर्सी के हत्थे पर जोर आजमाते व्यर्थ है तुम्हारे ये प्रयास। पानी के निकास की बंद कर दी जाए यदि सब संभावनाएं, और पानी केवल एक राह से निकले तो उसमें ऊर्जा ज्यादा होती है, वेग अधिक होता है। पानी के निकास की बंद कर दी जाए यदि सब संभावनाएं, तो पानी केवल एक राह से निकले तो उसमें ऊर्जा ज्यादा होती है, वेग अधिक होता है। इसलिए गालियों के रास्ते निकलते गुस्से को, कुर्सी के हत्थे पर जाया होते गुस्से को संजो कर रखो गलियों में, सही वक्त और सही जगह के लिए। कुर्सी के हत्थे पर जाया होते गुस्से को संजो कर रखो गलियों में, सही वक्त सही जगह के लिए। और परिवर्तन की बातें तब करना जब दीवार में कील ठोकने के लिए हथौड़े से ज्यादा मुनासिब अपनी मुट्ठी लगने लगे। और परिवर्तन की बातें तब करना जब दीवार में कील ठोकने के लिए हथौड़े से ज्यादा मुनासिब अपनी मुट्ठी लगने लगे। अगली कविता पढ़ रहा हूं। न मां, न बहन, न पत्नी, सब कुछ करीब करीब। न मां, न बहन, न पत्नी, सब कुछ करीब करीब। पूर्णता तक पहुंचने से पहले टूट गई आलाप की तरह। पूर्णता तक पहुंचने से पहले टूट गई आलाप की तरह। आसमान तक बढ़ाकर हाथ के पास से तोड़ दी गई पतंग की तरह। बहुत खूब। आसमान तक बढ़ाकर हाथ के पास से तोड़ दी गई पतंग की तरह। वेश्या ऐसी संज्ञा है जिसके साथ विशेषण नहीं लगा करता। आरंभ में दो छोटी छोटी कविताएं पढ़ रहा हूं। मेरी पहली कविता का शीर्षक है उसका आना। उसने जाना, उसका आना। उसने जाना, उसका आना मेरे दुखों का चला जाना था। उसने जाना, उसका आना मेरे दुखों का चला जाना था। दूसरी कविता है उसकी हंसी। गहरे आलाप सी सांस के मूल बिंदु से चरम बिंदु तक, घाटियों से चोटियों तक छा जाने वाली। गहरे आलाप सी सांस के मूल बिंदु से चरम बिंदु तक, घाटियों से चोटियों तक छा जाने वाली, सबके दुखों को ढांपती हुई बेहद शास्त्रीय थी उसकी हंसी। मैंने उससे उसके दुखों को जानना चाहा। मैंने उससे उसके दुखों को जानना चाहा। अपने दुखों की किताब पर रंगीन दिल चढ़ाकर, अपने दुखों की किताब पर रंगीन दिल चढ़ाकर हंसने लगा वो आदमी। अब एक गीत पढ़ रहा हूं, अनकहे संवाद। रह गई अनुभूतियां जो व्यक्त होने से, रह गई अनुभूतियां जो व्यक्त होने से, बोलती हैं कहीं भीतर किसी कोने से।
रह गई अनुभूतियां जो व्यक्त होने से, बोलती हैं कहीं भीतर किसी कोने से। अनकहे संवाद मन में कौंध जाते हैं, अनकहे संवाद मन में कौंध जाते हैं, और हम निःशब्द होकर गुनगुनाते हैं। अनकहे संवाद मन में कौंध जाते हैं, और हम निःशब्द होकर गुनगुनाते हैं। बहुत कुछ धुलता नहीं है प्लेट धोने से, रह गई अनुभूतियां जो व्यक्त होने से। खिड़कियों से रेल की जो दृश्य छूटे थे, खिड़कियों से रेल की जो दृश्य छूटे थे, टूटते जलबिंब ही शायद अनूठे थे, टूटते जलबिंब ही शायद अनूठे थे। क्या नहीं खोया किसी का साथ खोने से, क्या नहीं खोया किसी का साथ खोने से, रह गई अनुभूतियां जो व्यक्त होने से। जब कभी होते अकेले मौन कमरे में, जब कभी होते अकेले मौन कमरे में, संग होता है न जाने कौन कमरे में। जब कभी होते अकेले मौन कमरे में, संग होता है न जाने कौन कमरे में। छू रहे एकांत कुछ संदर्भ लोने से, छू रहे एकांत कुछ संदर्भ लोने से, रह गई अनुभूतियां जो व्यक्त होने से, बोलती हैं कहीं भीतर किसी कोने से। अगला गीत है भोर हुई सिंदूर। रात सघन केशों सी फैली, भोर हुई सिंदूर। रात सघन केशों सी फैली, भोर हुई सिंदूर, और युगल कलरव प्राणों में घोल गया संतूर। रात सघन केशों सी फैली, भोर हुई सिंदूर, और युगल कलरव प्राणों में घोल गया संतूर। घर आंगन के कोने भरती उभर रही पगध्वनियां, घर आंगन के कोने भरती उभर रही पगध्वनियां, कहाँ उपस्थित है उजलापन बतलाती पैजनियां। संकोची दिन बीते ऐसे जैसे उड़े कपूर, रात सघन केशों सी फैली, भोर हुई सिंदूर। आंख मूंद लेती चुपके से आकर नरम हथेली, चिर परिचित स्पर्श रोज का कितनी सरल पहेली। पूर्व सूचना दे ही देते कंगन हमें जरूर, रात सघन केशों सी फैली, भोर हुई सिंदूर। आंखों ही आंखों में चलती मीठी मीठी चोरी, आंखों ही आंखों में चलती मीठी मीठी चोरी, और रूठने पर चलती है, और रूठने पर चलती है कैसी रिश्वतखोरी। नहीं रह गए बीते दिन के वो खट्टे अंगूर, रात सघन केशों सी फैली, भोर हुई सिंदूर। अब एक गीत पढ़ रहा हूँ, भाभी के पांव। पीहर से आए आलता लगाए, भाभी के पांव, भाभी के पांव, पीहर से आए। खेतों से चूल्हे तक बजरे की गंध, खेतों से चूल्हे तक बजरे की गंध, खनक लोक गीतों की महके संबंध, महके संबंध। सोंधापन घोले, सोंधापन घोले, चुप चुप कुछ बोले, घर आंगन गांव, भाभी के पांव, पीहर से आए। चुहल से शरारत तक रूठना मनाना, चुहल से शरारत तक रूठना मनाना, बिना बात का गुस्सा आंख से दिखाना, आंख से दिखाना। टकटकी लगाए कहीं हाथ आए, खोज रहे दांव, भाभी के पांव,
पीहर से आए। ऐ पन के हाथ सुबह चुनते शेफा